الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. مؤقر اہل علم، بزرگوں، نوجوانوں اور قابل احترام ماں اور بہنوں، آج کے اس مختصر تقریر میں یا درس میں جو عنوان رکھا گیا ہے وہ میراث کے تعلق سے ہے کہ اسلام کا قانون میراث کیا ہے اور آج مسلم معاشرہ اس تعلق سے کیا ان کے اندر گمراہیاں یا کیا ان کے اندر غلطیاں پائی جاتی ہیں. میرے بھائیوں، اسلام آنے سے پہلے زمانے جاہلیت میں میراث کا کوئی قانون نہیں تھا، اور اگر کوئی انسان مر جاتا تھا تو اس کا مال دو قسم کے لوگ لیتے تھے. ایک آدمی مر گیا تو اس کا مال یا تو وہ لے لیتا تھا جو طاقتور ہوتا تھا، خاندان میں جو بہت طاقتور ہوتا تھا وہ پورا مال ہڑپ لیتا تھا، اور یا تو وہ مال لے لیتا تھا جو میت کو اس کی زندگی میں زیادہ فائدہ پہنچایا ہوتا تھا. یہ دو اعتبار سے زمانے جاہلیت میں لوگ مال لے لیتے تھے، اور عورت کا سرے سے میراث میں کوئی حصہ نہیں ہوتا تھا. یعنی مال کے تعلق سے ایک عورت اس زمانے میں مظلوم تھی، اس پہ ظلم ہوتا تھا، کسی طرح سے کوئی حصہ اس کو نہیں ملتا تھا، اور مرد حضرات لے لیتے تھے، اور مردوں میں بھی سب کو نہیں بلکہ جو طاقتور ہوتا تھا وہ لے لیتا تھا، یا تو زیادہ میت کو فائدہ پہنچایا ہوتا تھا وہ لے لیتا تھا. اسلام جب آیا، اسلام میں جب احکامات نازل ہونے شروع ہوئے، اللہ تعالیٰ نے قوانین جب اتارنے شروع کیے تو اللہ تعالیٰ نے میراث کا قانون نازل کیا، اور جو میراث کا قانون اتارا اس کا ایک پس منظر ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کے پاس ایک عورت اپنے کیس کو لے کر کے آتی ہے، ایک عورت سعد ابن ربیع کی بیوی اللہ کے نبی کے دربار میں آتی ہیں اور کہتی ہیں، اے اللہ کے رسول، میرے شوہر آپ کے ساتھ جنگ احد میں گئے تھے اور شہید ہو گئے، اور یہ سعد ابن ربیع کی دونوں بیٹیاں ہیں، اور میرے شوہر کا پورا مال ان دو بچیوں کے چچا نے لے لیا، یعنی سعد ابن ربیع کے بھائی نے لے لیا، ان بچیوں کے لیے کچھ بھی نہیں چھوڑا ہے. اے اللہ کے رسول، آپ بتائیے میں ان کا نکاح کیسے کروں گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اللہ تمہارا فیصلہ کرے گا. اس سے پہلے ابھی تک میراث کی کوئی بھی آیت یا قانون اترا نہیں تھا، اسی موقع پر اللہ تعالیٰ نے میراث کا قانون نازل کیا، اور قرآن مجید میں وہ آیتیں نازل ہونا شروع ہوئیں جو میراث کے تعلق سے عورتوں کے حقوق دلانے والے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد فیصلہ کیا اور ان کے بھائی کو بلایا، اور اس کے بعد سعد ابن ربیع کی بیوی کو 1/8 دلایا، ان کی بچیوں کو 2/3 دلایا، اور جو باقی بچا ان کے بھائیوں کو دلایا. یہ جو حدیث ہے ابو داؤد وغیرہ میں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو آیتیں اترنے کے بعد جو میراث کا نظام یا میراث کا جو قانون سماج میں لاگو کیا، اور جو میراث کا نظام لوگوں میں ایک طرح سے نافذ کیا، میرے بھائیوں، اس کے بعد پورے سماج میں ہر ایک کو اس کا حصہ ملنے لگا. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ جو زمانے جاہلیت میں جو نظام تھا کہ عورتوں کو کوئی حصہ نہیں ملتا تھا، آج وہی نظام آج مسلم سماج میں آیا ہے. آج بھی عورتوں کو ان کے حقوق سے محروم کر دیا جاتا ہے، اور یہ اتنا بڑا جرم کرنے کے باوجود اس کو گناہ یا اس کو جرم سمجھا ہی نہیں جاتا ہے. اور
अगर वो लोग करें जो समझिए कि कोई आदमी हराम खाता है या हराम कारोबार करता है तो ये समझ में आता है, चलिए भाई ये हराम खाता है कमाता है। लेकिन एक दीनदार तबका जो नमाज रोज़े और हज और बहुत सारी इबादतों का पाबंद है, उनके अंदर आप देखेंगे कि उनके अंदर भी ये जुर्म, ये बुराई और ये गुनाह पाया जाता है कि कहीं ना कहीं वो औरतों के हुकूक मार लेते हैं। और ख़ास तौर पे औरतों में जो बेटियां या बहनें आप कह लें वो अपने हिस्से से महरूम होती हैं। मेरे भाइयों, आज मुस्लिम समाज में, मुस्लिम मुआशरे में बहुत सारी गलतियां, बहुत सारी कमियां मीरास के ताल्लुक से पाई जाती हैं। एक बात याद रखिए कि मीरास का जो मामला है ना, ये हर फर्द से है, हर शख्स से है, चाहे वो बच्चा हो, चाहे जवान हो, बूढ़ा हो, अमीर हो, गरीब हो, आलिम हो, जाहिल हो, औरत हो, मर्द हो, कोई भी हो, मीरास का ताल्लुक हर शख्स से है। इसलिए इसका इल्म हर आदमी को सीखना चाहिए और जानने की कोशिश करना चाहिए। कोई ये नहीं कह सकता है कि भाई मेरे से क्या ताल्लुक है मीरास का, नहीं, हर आदमी का ताल्लुक मीरास से है, इसलिए इसका इल्म सीखना चाहिए। और मीरास का जो मामला है ये इसका ताल्लुक माल से है, ये माली मामलात हैं। एक बात याद रखें कि अगर एक आदमी माली मामलात में गड़बड़ करेगा, इसमें कमी करेगा, इसमें उसके अंदर ऐब पाया जाएगा, तो क़यामत के दिन वो आदमी निजात नहीं पाएगा। क़यामत के दिन पांच सवाल होने वाले हैं और उन पांचों सवाल में दो सवाल मुस्तकिल माल के बारे में होने वाले हैं कि माल कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया, तेरे पास जो माल आया था वो कहाँ से आया था, किसी का हड़पा हुआ माल था, किसी के मीरास का माल तूने खा लिया था, ये पूछा जाएगा। इसलिए हर आदमी को अपने माल के ताल्लुक से बहुत चौकन्ना रहना चाहिए कि मीरास का मामला माल से जुड़ा हुआ है। अगर एक आदमी इबादत के मामले में बहुत अच्छा है, नमाजें, रोजे, ज़कात सब कुछ अच्छा है, हज भी किया हुआ है, लेकिन अगर वो किसी का हिस्सा खा के बैठा है, अगर वो मीरास में अपनी बहनों को हिस्सा नहीं दिया है, हड़प लिया है, चाहे भाई को हिस्सा नहीं दिया है, तो याद रखें उसकी इबादतें बर्बाद हो सकती हैं, उसकी वो नेकियां जाए हो सकती हैं, दुनिया में उसकी दुआएं रद्द हो सकती हैं। क्यों? क्योंकि उसने हुकूकुल इबाद में कोताही की है। इसलिए आज के समाज को, मुस्लिम मुआशरे को जागने की ज़रूरत है। और अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पर जो मीरास की आयतें उतारी वो सूरह निसा में उतारी। औरतों के नाम की सूरह सूरह निसा, और उसमें अल्लाह ताला ने मीरास की आयतें उतारी। इससे एक बहुत अहम बात मालूम होती है कि औरतों को भी इस ताल्लुक से बेदार होना चाहिए और पढ़ना चाहिए, उनको सूरह निसा पढ़ना चाहिए, अपने हुकूक का इल्म हासिल करना चाहिए ताकि उनको मालूम हो कि मेरा हक क्या है, मेरा हिस्सा मेरे बाप के माल में, मेरी माँ के माल में मेरा क्या हिस्सा है। आज कितनी औरतों को मालूम ही नहीं, पता ही नहीं है। तो याद रखें कि आज मुस्लिम मुआशरे में बहुत सारी कोताहियां हैं। दो चार बातें मैं जिक्र करूंगा कि आज मुस्लिम समाज में क्या क्या कमियां पाई जाती हैं मीरास के ताल्लुक से। एक बहुत बड़ी गलती मीरास के ताल्लुक से समाज में ये पाई जाती है कि बहुत सारे लोग अपनी ज़िंदगी ही में मीरास तकसीम करने लगते हैं, या बहुत से लोग कर भी देते हैं कि अपनी ज़िंदगी ही में मीरास बांटने लगते हैं, मीरास समझ के और मीरास की तरह से उसको तकसीम कर देते हैं। नहीं करना चाहिए, इसलिए क्योंकि मीरास जो है असल में मरने के बाद होता है, किसी इंसान का इंतकाल हो जाए उसके बाद जो उसका तरका है, जो छोड़ा हुआ माल है, वो मीरास है, और अल्लाह ताला ने इसका जो हक रखा है उसमें मिलेगा उसको। लेकिन अपनी ज़िंदगी ही में मीरास समझ के बांटना, इतने इसके नुकसान हैं कि आदमी अपनी ज़िंदगी में बांट देता है और उसके बाद बाप बेचारा खुद दर दर के ठोकरें खाता है, कभी इस बेटे के यहाँ, कभी उस बेटी के यहाँ, कभी उस बेटे के यहाँ, कोई खिला रहा है, कोई नहीं खिला रहा है। अरे अपनी ज़िंदगी में क्यों बांटे तुम? तुम्हारा हक था, तुम्हारा माल था, अपनी ज़िंदगी में तुम अपने माल के मालिक थे और मालिक रहते, और उसके बाद तुम्हारे इंतकाल के बाद जिसका जो हिस्सा वो ले लेता, तो अपनी ज़िंदगी ही में बांटने लगना और उसके बाद बांट करके दे देना और उसके बाद दर दर के ठोकरें खाना, ये सही नहीं है। बहुत सारी औलाद अपने बाप से कहती हैं कि मुझको मेरा हिस्सा दे दो, कुछ झगड़ा हुआ थोड़ा सा, मुश्तरका खानदान में थोड़ा झगड़ा हुआ तो बेटा बाप से बोलता है कि मुझको बांट दो, बांट के मेरा हिस्सा दे दो। इस जाहिल को मालूम नहीं अभी तेरा हिस्सा है कहाँ,
जब तक बाप मौजूद है तब तक उसका कोई हिस्सा नहीं है, बाप के इंतकाल के बाद उसका हिस्सा बनता है। बाप की जिंदगी में हिस्सा नहीं मांग सकता, हिस्सा है ही नहीं उसका। तो बहुत सारे लोग जो हैं अपनी जिंदगी में तकसीम करने लगते हैं। देखो, एक आदमी अपनी जिंदगी में माल अगर देना चाहे अपनी औलाद में, दे सकता है, दे सकता है। लेकिन याद रखें, इस्लाम का कानून है कि अगर अपनी जिंदगी में कोई आदमी माल देता है अपनी औलाद में, तो सबको बराबर देगा, सबको बराबर देगा, चाहे बेटी हो चाहे बेटा हो, क्योंकि वो मीरास नहीं है, वो मीरास नहीं है, वो गिफ्ट है, हदिया है, तोहफा आप कह लें। अगर बेटे को जिंदगी में एक रूम दिया तो बेटी को भी उसको एक रूम देना पड़ेगा, एक फ्लैट बेटी को दिया तो बेटे को भी देना, सबको बराबर देना पड़ेगा अपनी जिंदगी में अगर देता है तो। तो याद रखें कि एक गलती समाज में होती है कि बहुत सारे लोग अपनी जिंदगी ही में मीरास समझ के बांटने लगते हैं और बांटने के बाद बहुत सारे नुकसान का सामना करते हैं। तो इस ऐसी गलती नहीं करना चाहिए। हाँ, अगर अल्लाह ने बहुत आपको दिया है, बहुत ज्यादा दिया, अपने पास भी रखे हैं और चाहते हैं कि जिंदगी में दे दें, तो आप दीजिए, लेकिन सबको बराबर देना पड़ेगा, बेटी और बेटा सबको बराबर देना पड़ेगा। दूसरी गलती समाज में होती है मीरास के ताल्लुक से आज मुस्लिम मुआशरे में, कि एक आदमी का इंतकाल हो जाता है तो इंतकाल होने के बाद कई कई साल तक उसकी प्रॉपर्टी बढ़ती नहीं, बांटते ही नहीं। कितने सारे ऐसे सवाल आते हैं कि बाप यानी दादा और परदादा से प्रॉपर्टी नहीं बटी। ये इतनी बड़ी जहालत या आप कमी कह लें, आज मुस्लिम माशरे में ये कमी पाई जाती है, इसको दूर करने की जरूरत है। एक आदमी का इंतकाल हो जाए, उसके इंतकाल के बाद उसकी प्रॉपर्टी फौरन बढ़ जानी चाहिए, वारिसीन में तकसीम हो जाना चाहिए। और जो शख्स बांटने में रुकावट डाले, जो उसमें अड़चन पहुंचाए, वो आदमी एक तरह से जालिम बन सकता है, जालिम कहलाएगा। अगर उसकी वजह से, आप बताइए कि अगर एक आदमी का इंतकाल हो जाए और 10 साल तक प्रॉपर्टी नहीं बटी, जो वारिसीन हैं और उनमें उन वारिसीन में से कोई शख्स दुनिया से चला गया, चार बेटे थे, एक बेटा दो बेटा दुनिया से चले गए, इंतकाल हो गया, उनके बच्चे हैं और अभी तक बाप की प्रॉपर्टी बटी नहीं, ये कितनी बड़ी गलती है कि अगर प्रॉपर्टी बढ़ जाती, तकसीम हो जाती, तो कम से कम जो बेटा दुनिया से चला गया वो अपनी जिंदगी में अपने बाप के माल में से अपना हक पा लेता और कम से कम कुछ अपने बच्चों के लिए कर लेता। आज कितने लोग दर दर की ठोकरें खाते हैं, उनका माल है, उनके बाप की प्रॉपर्टी है, लेकिन कभी भाई नहीं बांटने दे रहा है, कभी माँ नहीं बांटने दे रही है, कभी कोई और रुकावट डाल के बैठा है, और इस रुकावट की वजह से वो एक बेटा या एक बेटी बस वो नहीं पाते अपना हिस्सा और दुनिया से चले जाते हैं। ये जालिम कौन है जो नहीं बांटने दे रहा है, जो किसी ना किसी वजह से रुकावट डाल रहा है। इसलिए याद रखें, और ये कोई ऐब नहीं है। बाद लोग क्या समझते हैं कि आदमी का इंतकाल हो गया तो फौरन अगर बांटेंगे तो लोग क्या बोलेंगे, देखो ये लोग बांट लिए। बांटने से कोई घर टूटता नहीं है, बांटने का मतलब ये नहीं घर टूट गया, और ज्यादा इत्तेहाद पैदा होता है। अरे भाई, मिलजुल के रहो, लेकिन कम से कम हिस्सा तो तय कर दो, किसका कितना हिस्सा है, हिस्सा बांट दो, उसके बाद मिलजुल के रहो। तो ये दूसरी गलती जो होती है कि इंसान का इंतकाल हो जाए, एक आदमी का इंतकाल हो जाने के बाद उसकी प्रॉपर्टी सालों साल तक नहीं बांटना, रोक के रखना इसे, ये गलती है, नहीं करना चाहिए। और जो रुकावट डालेगा वो आदमी गुनहगार होगा, चाहे वो माँ, कभी माँ रुकावट डाल देती, अरे अभी अब्बा का इंतकाल तुम्हारे हुआ तुम बांटना शुरू कर दिए। कभी कोई भाई है, उसके हाथ में पूरा बिजनेस है, वो चाहता है ना बटे, तो ये नहीं होना चाहिए। तीसरी गलती होती है समाज में मीरास के ताल्लुक से कि बहुत सारे लोग, क्या होता है, कोई वारिस यानी किसी आदमी का इंतकाल हो गया, अब कोई बड़ा भाई या कोई जिसका ज्यादा थोड़ा पावर है, अपनी मर्जी से मीरास के माल में छेड़खानी करना, ये बहुत बड़ा जुर्म है। एक आदमी का इंतकाल हो गया, जो उसकी प्रॉपर्टी जो कुछ छोड़ के गया है, कोई भी वारिस अपनी मर्जी से अकेले उस माल में छेड़खानी नहीं कर सकता है। मान लीजिए एक आदमी का इंतकाल हो गया, 10-5 लाख छोड़ के गया है, अब कोई भाई उठा के कहीं इन्वेस्ट कर दिया उसको, कहीं बिजनेस में लगा दिया उसको, वो पैसा डूब गया तो वो सबका हक था, वो अपनी मर्जी से कोई भी शख्स मीरास के माल में छेड़खानी नहीं कर सकता है। कितने लोग ऐसे होते हैं, भाई कई भाई हैं, बहनें हैं, सब लोग हैं, सबका उन पे हक है, और जो बड़ा था उसने उठा करके
कहीं लगा दिया, इन्वेस्ट कर दिया और पता लगा वो डूब गया, नुकसान हो गया, फिर बोलता है कि वो तो लगाया था वहां नुकसान हो गया। जिम्मेदार कौन है? तू है। क्यों लगाया तूने उस पर उस माल को? जिस सबका हिस्सा था सबको देना चाहिए था। इसको याद रखें, ऐसी गलती नहीं करना चाहिए। अल्लाह ताला ने इसे मना किया है कि एक आदमी का इंतकाल हो जाए तो मीरास का जो माल है जिसका हक है हकदार को पहुंच जाना चाहिए। ऐसे ही याद रखें कि असल में मीरास की जो आयतें उतरी ना, मीरास का जो अल्लाह ने कानून नाजिल किया, आप देखें कि उसकी शुरुआत या तमहीद आप देखें, जो मैंने शुरू में आयत पढ़ी, कितना अहम मामला है ये। अल्लाह फरमाता है लिर्रिजाल नसीबुम मिम्मा तरकल वालिदानि वल अक्रबून, कि मर्दों के लिए वैसे ही हिस्सा है, मर्दों के लिए जो उनके वालिदैन या उनके रिश्तेदार छोड़ के जाएं, मर्दों का उसमें हिस्सा है। अल्लाह आगे फरमाता है औरतों का भी उसमें वैसे हिस्सा है जैसे मर्दों का हिस्सा है, माँ बाप छोड़ के जाएं, रिश्तेदार छोड़ के जाएं, ऐसे औरतों का भी उतना हिस्सा है जो उनके माँ बाप और रिश्तेदार छोड़ के जाएं, चाहे वो थोड़ा हो चाहे ज़्यादा हो। ये नहीं देखने का एक ही रूम छोटा सा रूम है, भाई रहता है, कैसे उसको बांटेंगे, बेच देगा तो कहाँ रहेगा, कुछ नहीं चलेगा। अगर एक आदमी का इंतकाल हो जाए, चाहे छोड़ा हुआ माल थोड़ा हो चाहे ज़्यादा हो, उसको बांटना चाहिए, वो बांट के उस बहन का भाई का जिसका जो हिस्सा है दे दिया जाए। अल्लाह कह रहा है नसीब मफरूजा, ये अल्लाह का फर्ज किया हुआ हिस्सा है, ये अल्लाह ने तय किया है, किसी सेकुलर मुल्क का कानून नहीं है, या रब्बुल आलमीन का तय किया हुआ हिस्सा है, जिसका जो हिस्सा है उसको दिया जाए, ये फर्ज है, अल्लाह ने फर्ज किया इसको और उसको बांट दिया जाए। मेरे भाइयों, आज मुस्लिम समाज में वही जुल्म औरतों के साथ जो होता था जमाने जाहिलियत में, आज इस मुस्लिम माशरे में भी वही जुल्म हो रहा है औरतों के साथ, बेटियों के साथ। 95% लोग आज बेटियों का, बहनों का हिस्सा नहीं देते, और अच्छे अच्छे पढ़े लिखे यानी दीनदार तबके में ये मामला है कि बहनों का हिस्सा नहीं देते और हड़प के रख लेते हैं। अल्लाह ने कितनी सख्त बात बताई मेरे भाइयों, कितनी सख्त बात। आखिर में अल्लाह ने जो जिक्र किया मीरास की आयतें जहां खत्म होती हैं, उसके बाद अल्लाह ने फरमाया उमन यासिल्लाह व रसूलहु व यतअद्दा हुदूदहु, जो बंदा अल्लाह और रसूल की नाफरमानी करे और अल्लाह की हदों को तोड़े, अल्लाह ने जो हद बाउंड्री लगाई किसका कितना हिस्सा है तय कर दिया है, जो आदमी इसको फलांगे, इसको तोड़े, अल्लाह फरमाता है युदखिलहु नारन खालिदन, युदखिलहु नारन खालिद, कितना कितने सख्त अल्फाज है, हमेशा हमेश की जहन्नम, वलहु अज़ाबुम मुहीन, नंबर दो रुसवा करने वाला अजाब। ये मामूली मामला नहीं है, ये माल का मामला है। आज समाज में इसको जुर्म नहीं समझा जाता है। एक आदमी धड़ल्ले से दसियों लाख बीस लाख की प्रॉपर्टी खा के बैठा है और आदमी उसको जुर्म समझता ही नहीं। एक आदमी चोरी कर ले, लोग उसको चोर बोलते हैं, चोर बोलते हैं, चोरी चोरी किया इसने, लोग उससे घिन खाते हैं। और एक आदमी अपनी बहन का कई कई लाख की प्रॉपर्टी खा के बैठा है, दिया ही नहीं, उसको चोर समझते नहीं, उसके यहाँ धड़ल्ले से खाना खा रहे और आके मसला पूछते हैं कि बैंक में काम करता है तो उसका खाना खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए। कभी ये क्यों नहीं पूछता कि एक आदमी अपनी बहन का हिस्सा खा के बैठा है, उसके यहाँ खाना खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए। मेरे भाइयों, बहुत बड़ा जुर्म है, और औरतों की भी जिम्मेदारी है, जागें, औरतें भी अपने हिस्से के ताल्लुक से बेदार हों कि उनके बाप के माल में जैसे उन बेटों का हिस्सा है, भाइयों का हिस्सा है, ऐसे उनके बाप के माल में उनका हिस्सा है, अपना हिस्सा लें, मांगें। ये कोई तकवा के खिलाफ काम नहीं है। कहा जाता है अरे भाई हिस्सा मांग रही है, जुल्म कर रही है, हिस्सा मांग रही है, ये कोई जुल्म नहीं है मेरे भाइयों। इसलिए बेदार होने की ज़रूरत है। मुस्लिम समाज में अल्लाह ताला ने जो मीरास का कानून नाजिल किया है, उस कानून को वापस अपने मुस्लिम माशरे में लाना चाहिए और जिसका जो हिस्सा अल्लाह ने तय किया है उसको देना चाहिए, ताकि क़यामत के दिन जब दो सवाल हों, माल के ताल्लुक से दो सवाल होंगे, हम वहाँ पास हो सकें। जो आदमी माली मामलात में यहाँ गड़बड़ किया होगा, वहाँ वो जवाब नहीं दे पाएगा, फंसेगा। अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह ताला हम सारे लोगों को मीरास के ताल्लुक से बेदार होने की तौफीक दें, और हम सबको अल्लाह ताला अपनी ज़ात और अपने ताल्लुक से खुद हम अपने घर से इस्लाह करें, अपने बारे में देखें कि हम खुद अपनी बहनों का और अपने घर में जिनका जो हिस्सा है वो देना शुरू कर दें। इंशाअल्लाह धीरे धीरे मुस्लिम समाज में ये एक नेकी और एक छूटी हुई जो सुन्नत है वो आम होगी, और अल्लाह ताला उसके बदले हमें दुनिया के अंदर भी सुरखुरु फरमाएगा और आखिरत में भी कामयाब करेगा। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन। तकब्बल या रब्बल आलमीन।